हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। मेरे चैनल में आपका स्वागत है। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि विंटर्स आ चुकी हैं, सर्दियां आ चुकी हैं और सर्दी जुकाम और रेशा होता रहता है। ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। बच्चों को भी सर्दी जुकाम हो जाता है। हम इतनी मेडिसिन्स नहीं ले सकते, तो इसके लिए मैं आज आपको बहुत ही इजी 2 होम रेमेडीज बताऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने 1 चम्मच घी लिया है, हाफ चम्मच मैंने हल्दी ली है और 1 गिलास भर के गर्म दूध का है। सबसे पहले मैं इस घी को इस दूध में डाल दूंगी और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर दूंगी ताकि ये जो घी है अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए। और इसके साथ ही मैं हल्दी डाल दूंगी और इनको तीनों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। दूध और जो घी है और हल्दी है, इनको अच्छी तरह से हम मिक्स कर देंगे ताकि कोई भी इसमें लम्प्स ना बने हल्दी के, और घी भी अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए। ये लीजिए, हमारी ये कोल्ड के लिए बहुत ही इजी होम रेमेडी तैयार है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही इफ़ेक्टिव है। आप इसे दिन में 2 बार ले सकते हैं, सुबह और शाम को। अब आते हैं हमारी दूसरी वाली होम रेमेडी पे। इसके लिए मैंने अदरक का जूस निकाला है और इक्वल क्वांटिटी में ही मैंने ये शहद लिया है। अब अदरक के जूस को मैं शहद में डाल दूंगी और इन्हें अच्छी तरह से मैं मिक्स कर लूंगी। ये देखिए, हिला के अच्छी तरह से हम इसे मिक्स कर लेंगे ताकि ये एक दूसरे में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं। आप इसे दिन में 2 बार ले सकते हैं। आप दोनों रेमेडीज में से किसी को भी फॉलो कर सकते हैं, दोनों ही बहुत इफेक्टिव हैं। इन्हें जरूर ट्राई कीजिए और अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी है, तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए